Hi everyone, this is another video in the series of Modern History Crash Course. This video will talk about Warren Hastings. We will talk about Warren Hastings in detail, also the measures taken during his tenure like the revenue reforms, the judicial reforms, etc. And before that, I would like to highlight that price hike alert has been brought by an academy. जो सब्सक्रिप्शन आप लेने वाले हैं उसकी प्राइसेस आगे चलकर बढ़ जाएंगी. सो प्लीज़ सब्सक्राइब नाउ बाय यूजिंग द कोड सिंपल YT SIMPLEYT सो दैट यू कुड गेट द सब्सक्रिप्शन विद अ डिस्काउंट ऑफ 10%. ओके, ऑल्सो अन अकेडमी ब्रिंग्स दिस एस्पायर प्रोग्राम जिसमें कि एक ऑल इंडिया फ्री मॉक टेस्ट कंडक्ट कराया जाएगा फॉर ऑल द सिविल सर्विस एस्पिरेंट्स थ्रू आउट ऑल ओवर द कंट्री. एंड यू वुड बी एबल टू टेक दिस टेस्ट ऑन 10th एंड 25th ऑफ एवरी मंथ. द टेस्ट पैटर्न वुड बी ऑन द बेसिस ऑफ प्रीलिम्स पेपर 1 GS. एंड द पीपल द स्टूडेंट्स हु वुड बी अंडर टॉप 50 दे वुड गेट एक्साइटिंग प्राइजेस एंड स्कॉलरशिप्स फ्रॉम अन अकेडमी. So this test is going to be held on 25th of October again at 10 a.m. sharp. So enroll now. Like UPSC, An Academy also doesn't keep any language barrier. अगर आप हिंदी में तैयारी करना चाहते तो आपके लिए हिंदी के courses हैं. If you are comfortable in both Hindi as well as in English, then you can go for bilingual courses. And if you want the medium to be completely in English, then you can go for English courses as well. So, An Academy gives you unlimited benefits with just one subscription. You can learn live from the comfort of your home with unlimited access to all the courses by top educators of India on just one platform, that is An Academy. You just have to get the app and you can reach out to all the top educators from across the country. The coverage of your syllabus would be taken care of by An Academy. And also the regular doubt clearing sessions and answer writing sessions would be conducted. The study material, you will get the study material in PDF format as well as in videos. And for judging and for analyzing yourself, you will have to take the live test series. Okay, this series would help you to learn from your mistakes and rectify them. Okay, so basically you will get the full package of benefits from An Academy with one subscription on it. Also, you will get a personal mentor who would guide you through this entire process. So these are the benefits, the sectional quizzes, interview preparation, performance analysis, essay and answer writing practice, prelims as well as mains test series, everything you are getting by getting this An Academy Plus, that means by getting the subscription on An Academy. So when you are going for the subscription, do not forget to apply the code SIMPLEYT. This will get you the subscription with 10% extra off. This is An Academy's Champions Conclave. This is one such session that would bring all the toppers of UPSC 2019 in that particular session, which will talk about the tips and the tricks and these the guidances and the strategies from the ones who have cracked it. So this is a free to attend conclave. You can go and watch it now. This is T20 Daily Current Affairs Test Series and that is also free of cost. ओके, तो अन अकेडमी आपके लिए 7:30 पे डेली क्विज कंडक्ट करेगा 20 क्वेश्चंस की जो कि आपको 20 मिनट में करके देनी है. एंड एट द एंड ऑफ दोज 20 मिनट्स यू विल गेट द टेस्ट एनालिसिस रिपोर्ट कार्ड. यू कैन एनालाइज योर प्रिपरेशन ऑन दिस करेंट अफेयर्स. सो व्हेन यू आर गोइंग फॉर द सब्सक्रिप्शन डू नॉट फॉरगेट टू क्लिक ऑन दीज लिंक्स. देर आर द लिंक्स बिलो थ्रू विच यू कैन रीच टू आर पेज. And these are the links to our YouTube channel, Telegram and Facebook. Now we are studying about Warren Hastings. Okay, and his tenure was from 1782 to 1880. See, I would like to tell you that you just have to relate the things. 1782, this date, I have really talked about this date a lot of times in the last videos. 1782, it was the time when the tenure of टीपू सुल्तान ऑल्सो स्टार्टेड. ओके, 1782 में ही उन हैदर अली की डेथ हुई थी और टीपू सुल्तान
उस टाइम पे रूलर एज अ रूलर ही सक्सीडेड इन 1782. ओके सो वॉरेन हेस्टिंग्स ही वॉज द फर्स्ट गवर्नर ऑफ फोर्ट विलियम प्रेसिडेंसी. दिस फोर्ट विलियम प्रेसिडेंसी इन इज इन बंगाल. ओके एट द टाइम इट वॉज इन बंगाल एंड इट वॉज कॉल्ड एज फोर्ट विलियम प्रेसिडेंसी इन 1774. ही स्टार्टेड हिज करियर एज अ राइटर clerk in the East India Company at Calcutta in 1750. In 1758, he became the British resident at Murshidabad. We have talked about the term resident. Okay, it is not somebody who just lives there. When somebody is British resident, that means the person has the responsibility to serve the East India Company एंड टू फर्दर द ईस्ट इंडिया कंपनी. ठीक है, उसको आगे ले जाना है ईस्ट इंडिया कंपनी को. एंड दैट ब्रिटिश रेसिडेंट वॉज अपॉइंटेड बाई ईस्ट इंडिया कंपनी इट्सेल्फ. ओके तो ये जो ब्रिटिश रेसिडेंट थे, ही वॉज अ ब्रिटिश रेजिडेंट एट मुर्शिदाबाद. द फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर एंड सेकेंड एंग्लो मराठा मैसूर वॉर. ओके ही वॉज द पार्ट ऑफ द First Anglo-Maratha War and Second Anglo-Mysore War, not as combatant, but it happened. These wars took place in his tenure only. In his tenure, the Regulating Act of 1773 was also passed. He supported Sir William Jones in formation of Asiatic Society of Bengal in 1785. ठीक है, जो बंगाल में Asiatic Society है, तो उसका formation के लिए he supported Sir William Jones. So this is the picture of Lord Hastings meeting the Nawab of Awadh in 1784. Okay, see, not all the governor generals who came to India, who ruled India, not all of them were bad. Okay, most of them did not care about the plight of the farmers, about the conditions of the people. Lekin there were also some the governor generals who really did good work in India. Okay, we will talk about them. So this is, he's one of them. Lord Hastings, he's meeting the Nawab of Awadh in 1784. He brought some revenue reforms in India. They were really useful. So first one was for revenue collection. A board of revenue was set up at Kolkata. Okay, treasury was moved from Murshidabad to Calcutta. Calcutta became Bengal's capital in 1772. British collectors were appointed for each district. Okay, from here, 1772 में जब कैलकटा पहुंच गई कैपिटल, मुर्शिदाबाद से शिफ्ट कर दी गई कैलकटा में, तो वहाँ पर ब्रिटिश कलेक्टर्स को अपॉइंट किया गया फॉर ईच डिस्ट्रिक्ट एंड एन अकाउंटेंट जनरल वॉज ऑल्सो अपॉइंटेड. ठीक है, दो लोगों को अपॉइंट किया. उनका जो मैनेज करने के लिए था वो थे एक डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर उस टाइम पे एंड अकाउंटेंट जनरल. अनरीजनेबल फाइंस वर डन अवे विद एंड रिस्ट्रिक्शंस वर प्लेस्ड ऑन द रेजिंग ऑफ रेंट. ठीक है, तो अब ऐसा था कि जो अनरीजनेबल रेंट्स कलेक्ट किए जाते थे, जो अनरीजनेबल रेवेन्यूज, जो अनफेयर प्राइसेस थी, उन सब को हटा के ऐसा हुआ था कि जो भी रेंट आप इंक्रीज करेंगे, यू कुड इंक्रीज अप टू सम लिमिट. आप कुछ लिमिट के आगे उसको इंक्रीज नहीं कर सकते, और वो लिमिट होगी रीजनेबल. ओके, ऐसा नहीं है कि आप किसी भी लिमिट तक एक्सीड कर सकते हैं. आपको एक पर्टिकुलर लिमिट जो कि रीजनेबल होगी, जो कि डिफाइंड होगी, वहाँ तक ही आप रेंट को रेज कर सकते हैं. एंड ऑल्सो देर वुड नॉट बी एनी अनरीजनेबल फाइंस. एंड ही ऑल्सो वर्कड इन द फील्ड ऑफ जुडिशियल रिफॉर्म्स. द जुडिशियल पावर्स ऑफ जमींदार्स वर अबॉलिश्ड. ठीक है, जो जमींदार्स थे, ठीक है, जमींदार्स वो लोग थे जो कि जो हेड है लाइक द ईस्ट इंडिया कंपनी, दे अपॉइंटेड जमींदार्स. तो जमींदार्स वर रिस्पॉन्सिबल फॉर कलेक्टिंग द रेवेन्यूज फ्रॉम द पेसेंट्स ऑफ द फार्मर्स. ठीक है, तो ऐसे जो जमींदार्स थे वो काफ़ी स्ट्रांग हो गए थे सोशली, पॉलिटिकली एज वेल एज इकोनॉमिकली. तो उनके कुछ पार्ट्स को, जुडिशियल पार्ट्स को अबॉलिश कर दिया था वॉरेन हेस्टिंग ने. ओके एंड सी दिस वॉरेन हेस्टिंग, ही ऑल्सो अबॉलिश्ड द दस्तक सिस्टम. जो दस्तक सिस्टम है उसमें ऐसा था कि जितने भी ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग थे, ठीक है, जो यूरोपियन पार्ट्स थी, अगर वो कंपनी की तरफ से चला रहे हैं ट्रेड को, देन इट वॉज फाइन. बट इफ दे आर लाइक
they are doing some private trade. If they were not paying the taxes for the private trade, then that was not fair. Okay, तो ये जो unfair system था, ये दस्तक system कहलाता था. दस्तक system में ऐसा होता था that जो यूरोपियन पावर्स थी और जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, उनके जो प्राइवेट ट्रेडर्स थे उनको भी टैक्स से एग्जेम्प्ट कर दिया गया था, उनको भी टैक्स से छूट मिली हुई थी. तो इसको अबॉलिश किया वॉरेन हेस्टिंग्स ने. सिविल एंड क्रिमिनल कोर्ट्स वर इस्टैब्लिश्ड. उन्होंने सिविल और क्रिमिनल कोर्ट्स इस्टैब्लिश करे. उनके टर्म में टू एपलर कोर्ट्स वर इस्टैब्लिश्ड एट कैलकटा, वन फॉर सिविल सदार दीवानी अदालत एंड वन फॉर क्रिमिनल सदार निजामत अदालत केसेस. ठीक है, द क्रिमिनल कोर्ट वॉज टू हैव एन इंडियन जज. सी दिस वॉज अ गुड थिंग. द क्रिमिनल कोर्ट इट वॉज टू हैव एन इंडियन जज. मुस्लिम्स वर टू बी ट्राइड अकॉर्डिंग टू देयर लॉ इन कुरान एंड हिंदूज अकॉर्डिंग टू हिंदू लॉज. अ कोड ऑफ हिंदू लॉ प्रिपेयर्ड बाय हिंदू पंडित्स वॉज ट्रांसलेटेड इन टू इंग्लिश. See the code, you know, Dharmashastra, this was converted into English by Hindu pundits. Okay, to punish those criminals who were brought to the criminal courts. वहाँ पे Hindu judge होता था और जो code of conduct है that was according to all the Hindu laws. He also came down heavily on dacoits in Bengal. See, हम Bengal की बात करेंगे अलग से. We will talk about the Bengal famine. ठीक है, बंगाल फेमिन के अलावा हम बात करेंगे पार्टीशन ऑफ बंगाल की इन द लेटर पार्ट्स ऑफ द वीडियो, नॉट इन दिस पर्टिकुलर वीडियो बट इन अनदर वीडियोस. सो ही वाज वन मैन हु फर्स्ट इंट्रोड्यूस्ड द सिस्टम ऑफ टायर्स एंड ग्रेड्स इन इंडिया. ओके, कि किस ग्रेड के, लाइक यू बिलोंग टू विच ग्रेड, नॉट अ पर्टिकुलर सिस्टम बिलोंग्स टू विच ग्रेड, अ पर्टिकुलर कॉलेज बिलोंग्स टू विच ग्रेड. ठीक है, लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग द फर्स्ट गवर्नर जनरल इन द काउंसिल. ओके, ही वॉज द फर्स्ट गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, द प्रेजिडेंसी ऑफ फोर्ट विलियम. अबॉलिशन ऑफ ड्यूअल सिस्टम. ओके, हेस्टिंग्स अबॉलिश्ड द ड्यूअल सिस्टम दैट हैड बीन एस्टैब्लिश्ड बाय रॉबर्ट क्लाइव. इन द ड्यूअल सिस्टम द कंपनी हैड दीवानी राइट्स, राइट्स टू कलेक्ट रेवेन्यू, एंड द निज़ाम और इंडियन चीफ्स हैड द एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी. ओके, तो इट वॉज ड्यूअल सिस्टम. पहला ये था कि सी आई टोल्ड यू कि ये जो ब्रिटिश है, जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, वो सिर्फ और सिर्फ ट्रेड के लिए इंडिया आई थी और वो ट्रेड ही करना चाहती थी, लेकिन उनको जो जो रास्ते दिखते गए ट्रेड को एक्सपैंड करने के, ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट लेने के, तो वो उस रास्ते पे चलते गए. फाइन, तो उनको जब टेरिटोरियल एक्सपेंशन से ट्रेड एक्सपेंशन का रास्ता दिखा, देन दे वॉकड ऑन दैट पाथ. सो दिस वॉज ड्यूअल सिस्टम, जिसमें कि जो दीवानी राइट्स होते थे, जो कि रेवेन्यू कलेक्शन का जो राइट होता था वो ब्रिटिश के पास होता था, और जितने भी बाकी एडमिनिस्ट्रेटिव राइट्स होते थे, जो अथॉरिटी होती थी, एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी, वो जो इंडियन चीफ्स होते थे, जो उस जगह के रूलर्स, किंग्स या निज़ाम होते थे, उनके पास होती थी. दिस वॉज ड्यूअल सिस्टम. द नवाब्स एनुअल अलाउंस ऑफ 32 लाख वॉज रिड्यूस टू 16 लाख. ओके, द एनुअल ट्रिब्यूट पेड टू मुगल एम्परर वॉज ऑल्सो स्टॉप्ड. द ट्रेड रेगुलेशंस. हेस्टिंग्स अबॉलिश्ड द सिस्टम ऑफ दस्तक. एज आई टोल्ड यू वॉट दस्तक इज, विच वर मिसयूज्ड बाय कंपनी ऑफिशियल्स एंड ट्रेडर्स अर्लियर. सी, ये अपने पर्सनल प्रॉफिट के लिए ट्रेड को, लाइक दे वर यूजिंग द नेम ऑफ ईस्ट इंडिया कंपनी टू रन अवे फ्रॉम द टैक्सेस एंड द दीज फाइन्स. ठीक है, तो ये जो दस्तक सिस्टम था इन विच द यूरोपियन पावर्स एंड द ईस्ट इंडिया कंपनी हु, लाइक ऑल द पीपल हु ट्रेडेड प्राइवेटली, दे वर ऑल एग्जेम्प्टेड फ्रॉम द टैक्सेस. बट उन्होंने दस्तक सिस्टम अबॉलिश कर दिया, हटा दिया. उसमें जो भी लोग प्राइवेट ट्रेड करेंगे, दे वुड हैव टू पे द टैक्सेस. ही एनफोर्स्ड अ यूनिफॉर्म टैरिफ ऑफ 2.5% फॉर इंडियन एंड फॉरेन गुड्स. ठीक है, प्राइवेट ट्रेड बाई कंपनी ऑफिशियल्स वर रिस्ट्रिक्टेड. ठीक है, अब उन्होंने जब दस्तक सिस्टम हटाया, तो उसके बाद ये भी किया कि जो प्राइवेट ट्रेड कर रहे थे लोग, वो भी नहीं होंगे अब. ही ऑल्सो रिस्ट्रिक्टेड द प्राइवेट ट्रेड. सो आई गेस दिस वॉज ऑल अबाउट वॉरेन हेस्टिंग्स. ओके, ही वॉज एन इम्पॉर्टेंट पर्सनैलिटी इन दिस एंटायर सिनेरियो. जो कि हमने ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में पढ़ रहे हैं, तो वॉरेन हेस्टिंग्स के बारे में, यू नो, वी नीड टू नो व्हाट वर द रिफॉर्म्स. ही उन्होंने तीन रिफॉर्म्स मैंने आपको बताए, रेवेन्यू रिफॉर्म्स बताए,
जुडिशियल रिफॉर्म्स बताए, जैसे उन्होंने क्रिमिनल कोर्ट, सिविल कोर्ट्स वहाँ पे स्टैब्लिश किए, और सिविल क्रिमिनल कोर्ट जो है वहाँ पे इंडियन जज को हायर किया गया था, प्लेस किया गया था, अपॉइंट करते थे जो हिंदू पंडित्स थे उनसे उन्होंने जो कोड ऑफ कंडक्ट है उसको संस्कृत से इंग्लिश में कन्वर्ट करवाया था। ठीक है, रेवेन्यू रिफॉर्म्स में हमने काफ़ी चीज़ें पढ़ी। देन वी ऑल्सो जो उन्होंने ये भी बोला था कि जो अनफेयर राइजिंग ऑफ रेंट है वो भी बंद किया जाना चाहिए। ओके, एंड ऑल्सो द अनरीजनेबल प्राइसेस वुड नॉट बी कलेक्टेड फ्रॉम द फार्मर्स। ठीक है, एंड ही ऑल्सो टुक केयर ऑफ अबॉलिशन ऑफ ड्यूअल सिस्टम। सो दीज वर द थिंग्स दैट वी स्टडीड अबाउट वॉरेन हेस्टिंग्स। आई होप यू वुड लाइक द वीडियो। थैंक यू।